आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल क्रिएटिव बस्तर। दोस्तों आज हम आपको लेकर जा रहे हैं बिजाकसा वाटरफॉल। ये बस्तर से करीबन 70 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है और साथ में जगदलपुर से करीबन 70 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। चलिए दोस्तों आज हम आपको लेकर जा रहे हैं बिजाकसा वाटरफॉल। दोस्तों आपको यहाँ तिराथा वाला रोड से आपको बिजाकसा वाटरफॉल जाना है, जैसा कि आप बोर्ड में देख सकते हैं। देख सकते हो ये हमारे दो बंधु लोग, यही लोग एक्चुअली लेकर जाने वाले हैं बिजाकसा वाटरफॉल। हम आपको दिखाएंगे, वीडियो पर बनी रहेगा। चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए, साथ में नोटिफिकेशन बेल को दबा दीजिएगा। फिर चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो अभी हम लोग पहुँच गए हैं बिजाकसा वाटरफॉल में और मैं दिखाऊंगा कि अभी उधर का रास्ता है एक्चुअली कहाँ है। इधर से हमको अभी जाना है, पैदल जाना खेत से होते हुए। और ये छोटे से मासूम से बच्चे लोग, क्या नाम है? क्या नाम है? अच्छा चलो ठीक, फिर अब इधर के रास्ते से हमको जाना है। इधर से हमको जाना है। अभी जूता निकाल कर सीधा हम जाएंगे उस पर और आगे देखना वीडियो पर। जा रहे हैं अभी वाटरफॉल देखने के लिए और ये खेत से होते हुए जाना पड़ता है। पानी गर्म है खेत का। चलो फिर अपना जूता पहन लिए, अब जाते हैं और दिखाते हैं कि यहाँ का वाटरफॉल देखने लायक है। और एक्चुअली मैं पहले बार आ रहा हूँ तो इसके बारे में मुझे कुछ आइडिया नहीं है। इससे पहले मैं कभी और नहीं दिखा था यहाँ का वाटरफॉल। ये मेरा फर्स्ट टाइम है यहाँ पर, तो दिखाता हूँ कैसा दिखता है यहाँ का नज़ारा। इधर खेत है और खेत का पानी ऐसा जाता है सीधा नीचे और नीचे से फिर वाटरफॉल देखने लायक रहता है। तो भाई साहब देख रहे हो यहाँ का नज़ारा, इधर पूरा वादिया है और इधर एक छोटा सा वाटरफॉल देखने को मिल रहा है। अभी हम एक्चुअली नीचे जाने वाले, नीचे में हम आपको दिखाएंगे कि वहाँ का जो नज़ारा रहेगा वो कैसा दिखता है। चलिए फिर वीडियो पर बनी रहेगा कंटिन्यू। ये नज़ारा है जो अभी हम लोग ऊपर से पहाड़ से चढ़ कर आए, अब फिर नीचे उतरना है। इसके बाद नज़ारा दिखेगा आप लोग को बिजाकसा वाटरफॉल का। चलिए फिर नीचे उतरते हैं।
हाँ देख रहे हो फिर यहाँ का नज़ारा कैसे से। अभी हम एक्चुअली अभी नीचे नहीं पहुँचे हैं, बीच में ही है। तो नीचे जाएंगे फिर आपको दिखाएंगे कि यहाँ का नज़ारा। चलिए फिर नीचे चलते हैं। तो देख रहे हो यहाँ का नज़ारा कुछ ऐसा सीन बनता है। अभी हम पास में जाकर और दिखाएंगे कि पानी एक्चुअली कहाँ से आ रहा है। तो चलिए आपको नीचे जाकर दिखाते हैं कि पानी कहाँ से आ रहा है। ठंड ठंड लग रहा है मस्त। आ रहा है ना। पानी चलो एक्चुअली हम पहुंच चुके हैं बिजाकसा वाटरफॉल। आप जैसा कि देख सकते हैं कि ये वाटरफॉल है और बहुत से लोग ऐसे आए हुए हैं। एक्चुअली मैं जूता इसलिए निकाल रहा हूँ क्योंकि यह पत्थर बहुत ज़्यादा पिछला निकला के तो उसको निकालना पड़ रहा है। फिर बाकी वीडियो पर बने रहिएगा। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ में नोटिफिकेशन बेल को दबा दें। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। आई होप दोस्तों वीडियो आप लोग को अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, साथ में हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो क्रिएटिव बस्तर चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर नेक्स्ट टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।